जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल जॉब की जानकारी। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं असम राइफल में टेक्निकल और ट्रेड्समैन रिक्रूटमेंट रैली 2024 की। जी हाँ दोस्तों, असम राइफल ने वैकेंसी निकाली है टेक्निकल ट्रेड्समैन की। क्या क्या चीज़ें रहेंगी, इसके विस्तृत नोटिफिकेशन को मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर में, ताकि सारे डाउट आपके क्लियर होंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं कि इसका फॉर्म आपने कैसे भरना है। तो ये फॉर्म रहेगा आपका ऑनलाइन माध्यम से भरना है आपको रैली के लिए। लास्ट डेट रहेगी आपकी 19 नवंबर 2023। अब बात आती है कि कब से फॉर्म स्टार्ट हैं। तो लिखा हुआ है कि द ऑनलाइन एप्लीकेशन सर्वर विल स्टार्ट फ्रॉम 21 अक्टूबर 2023, यानी कि 21 तारीख से इसके फॉर्म जो है अप्लाई होना स्टार्ट हो जाएंगे। और एप्लीकेशन विल बी एक्सेप्टेड थ्रू ओनली ऑनलाइन मोड। आपको ऑनलाइन मोड से ही एप्लीकेशन को फिलअप करना है। कुछ एक जो है शेड्यूल्स रहेंगे इनके एग्ज़ाम्स के, जो भी हैं वो एक शेड्यूल दिया गया है कि 18 दिसंबर से जो है इनके जो एग्ज़ाम के शेड्यूल जो स्टार्ट हो जाएंगे। कैसे अप्लाई करना दोस्तों, तो आप बता दिया मैंने कि आपको ऑनलाइन माध्यम से ही फॉर्म को अप्लाई करना है। और दो ऑप्शन दिए गए हैं आप इसकी एप्लीकेशन फ़ी देने के लिए। या तो आप ऑफलाइन मोड से कर दीजिए, जैसे कि SBI बैंक में जाकर के आप चलान दे दीजिए, या फिर ऑनलाइन पेमेंट जो है आप कर सकते हैं नेट बैंकिंग, UPI डेबिट कार्ड कर करके। अब बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ीस की दोस्तों। तो एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पे आपको दो स्ट्रक्चर दिए गए हैं। पहला जो स्ट्रक्चर है उसमें बताया गया है कि वो पोस्ट जो कि ग्रुप बी में आती है, जिसमें रिलीजियस टीचर्स, ब्रिज और रोड पोस्ट आते हैं, उसके अंदर में आपको 200 रुपये फ़ी पे करनी होगी। और इन तीनों पोस्ट के अलावा, यानी कि रिलीजियस, टीचर और ब्रिज रोड पोस्ट को हटा देते हैं और आप दूसरी पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं, तो आपको 100 रुपये का नॉमिनल चार्जेस पे करना होगा। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। उसके बाद भी यहाँ पे और जो है रिबेट दिया गया कि नो चार्ज फ्रॉम कैंडिडेट बिलोंग टू शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब, फीमेल, एक्स सर्विसमैन। तो 4 कैटेगरीज है, इनको फ़ी पे करने की ज़रूरत नहीं होगी। सेंटर ऑफ फिजिकल एग्जामिनेशन जो है वो आपको यहाँ पे साइड में दिख जाएगा। इसके अलावा आपको देख सकते हैं यहाँ पे कि जो सेंटर है वो आपको यहाँ देखने को मिलेगा। और उस सेंटर में जो आपको सेंटर दिया जाएगा उसमें कोई भी चेंजेस नहीं कर सकते हैं आपकी। मेरा सेंटर आ गया और मैं अब सेंटर चेंज करना चाहता हूँ, तो वो चीज़ें इसमें नहीं मानी जाएंगी। क्या क्या चीज़ इसमें रहने वाली दोस्तों, तो पहले हम देख लेते हैं इसमें कि एज का क्राइटेरिया क्या रहेगा। तो एज के क्राइटेरिया की बात करें तो कट ऑफ डेट जो रखी गई है वो रखी गई है 1 अगस्त 2023 को। आप 18 से 23 साल आपकी उम्र हो जानी चाहिए और आपका जन्म 1 अगस्त 2000 से 1 अगस्त 2005 के बीच में होना चाहिए। बात करते हैं एज के रिलैक्सेशन की दोस्तों। तो जी हाँ, आपको यहाँ पे एज का रिलैक्सेशन दिया जाएगा। वो जैसे गवर्नमेंट नॉर्म्स में आपको पता है कि SC ST में 5 साल, OBC में 3 साल। तो अलग अलग कैटेगरी के हिसाब से आपको इस चार्ट में देखने को मिल जाएगा कि क्या क्या चीज़ में इसमें रहने वाली हैं। बात करते हैं कि फ़िज़िकल स्टैंडर्ड जो है आपके लिए यहाँ पे करना पड़ेगा। आपको एक फ़िज़िकल टेस्ट भी होगा, जो कि हवलदार एक्स-रे असिस्टेंट के लिए, हवलदार सर्वेयर ITI के लिए, राइफलमैन लाइनमैन, राइफलमैन प्लम्बर, राइफलमैन रिकवरी व्हीकल मैकेनिक के लिए फ़िज़िकल स्टैंडर्ड किया जाएगा। क्या किया जाएगा, अगर आप मेल कैटेगरी में आते हैं तो 170 सेंटीमीटर हाइट चाहिए, 80 सेंटीमीटर आपको चेस्ट चाहिए। वहीं अगर आप इस कैटेगरीज के अंदर में आ जाते हैं कि गढ़वाली हैं, कुमाऊनीज हैं, गोरखास हैं, आसामी हैं, तो आपको हाइट चाहिए होगी 165 सेंटीमीटर और चेस्ट चाहिए होगी 78 सेंटीमीटर। और अगर आप मेल कैटेगरी में और शेड्यूल ट्राइब में बिलोंग करते हैं तब आपको और रिबेट मिल जाएगा। 162.5 सेंटीमीटर आपकी हाइट रहेगी और 76 सेंटीमीटर आपकी चेस्ट रहेगी। इस प्रकार से आपको इस चार्ट में देखने को मिल जाएगी, अलग अलग कैटेगरी के अंदर में आपको रिबेट दिया जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं आपका जो है आगे की तरफ चलते हैं और यहाँ देख लेते हैं कि आपका जो PET टेस्ट होने वाला है, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट, उसमें क्या रहने वाला है। तो फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट की बात करता हूँ तो इसके अंदर में मेल कैंडिडेट के लिए 5 किलोमीटर रनिंग होगी, जो कि 24 मिनट में करनी होगी। और फीमेल कैंडिडेट को 1.6 किलोमीटर रनिंग करनी होगी, जो कि 8.5 मिनट में आपको क्वालिफाई करनी होगी। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है दोस्तों। और अगर कोई लद्दाख रीजन से रहता है तब उसको 1.6 किलोमीटर रनिंग करनी होगी मेल कैंडिडेट को, और फीमेल कैंडिडेट को करनी होगी 800 मीटर रनिंग 5 मिनट में। यानी कि लद्दाख वालों की रनिंग कम कर दी गई है। बाकी रिमेनिंग जो है, जो रनिंग बताई है मैंने 5 किलोमीटर, 1.6 किलोमीटर, वो आपको करनी ही होगी। ये चीज़ें रखी गई हैं। अब बात करते हैं कि कितनी कितनी वैकेंसीज लाई गई है। तो मैं आपको बता दूंगा कि ये स्टेट वाइज वैकेंसी निकाली गई है, कैटेगरी वाइज कर दी गई है। आप अगर पद की बात करें तो मैं आपको एक स्टेट के पद के बारे में बताता हूँ, जैसे कि वारंट ऑफिसर है, राइफलमैन है, राइफलमैन रिकवरी व्हीकल मैकेनिक है, नायब सूबेदार ब्रिज एंड रोड्स का, नायब सूबेदार इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल, वारंट ऑफिसर, राइफलमैन और हवलदार एक्स-रे असिस्टेंट। तो ये सारी वैकेंसीज आपको देखने को मिल जाएगी। जैसे कि मान लीजिए कि आंध्र प्रदेश में आप देख रहे हैं यहाँ पे 8 वैकेंसीज हैं, अरुणाचल में 6 वैकेंसीज, असम में 8 वैकेंसीज, बिहार में
15 वैकेंसी। तो ये सारे स्टेट वाइज आपको यहाँ पे चार्ट दिया गया है कि कितनी कितनी वैकेंसीज आपको यहाँ देखने को मिलेगी। टोटल 28 स्टेट आपको यहाँ देखने को मिल जा रहे हैं। उसके बाद में 28 स्टेट के अंदर में आपकी ये कैटेगरी दे दी गई हैं और टोटल वैकेंसी यहाँ लिख दी गई है। तो आप जिस भी स्टेट में पढ़ते हैं और किस भी उस स्टेट में पढ़ने के बाद में जो आपकी कैटेगरी में अगर वैकेंसी हैं और जो मैंने बताया वीडियो के अंदर में, अगर आप उसके लिए क्वालिफाई हैं तब आप फॉर्म को भर सकते हैं। यहाँ पे कुछ क्वालिफ़िकेशन दी गई हैं। तो क्वालिफ़िकेशन आप देखेंगे तो यहाँ पे अलग अलग कैटेगरी वाइज दे दी। जैसे ट्रेड पर्सनल असिस्टेंट की कैटेगरी अलग है, ट्रेड रिलीजियस टीचर अलग है। जैसे कि मान लीजिए मैं बात करता हूँ कि कोई अगर ट्रेड रिलीजियस टीचर के लिए बनना चाहता है तो मेल कैंडिडेट के लिए इनिशियल रैंक रहेगा नायब सूबेदार का। एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है ग्रेजुएट विद माध्यम इन संस्कृत और भूषण इन हिंदी, और एज होनी चाहिए 18 से 30 साल। इस प्रकार से आप जिस भी कैटेगरी में फॉर्म भरना चाहते हैं दोस्तों, उस कैटेगरी को आप चूज़ करके अपना चेक कर सकते हैं। मान लीजिए कोई ऐसा स्टूडेंट है जो चाहता है कि मैं एक्स-रे असिस्टेंट का फॉर्म भरना चाहता हूँ, तो वहाँ पे मेल कैंडिडेट के लिए अगर आप एक्स-रे असिस्टेंट का में सिलेक्शन हो जाता है तो आपका रैंक रहेगा हवलदार। एजुकेशन क्वालिफिकेशन रहेगी आपके 10+2। साथ में रेडियोलॉजी के अंदर में आपका डिप्लोमा होना चाहिए कोई भी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड या यूनिवर्सिटी से, और जो आपकी एज रहेगी वो रहेगी 18 से 23 साल। तो ऐसे ही आपने अपने अपने ट्रेड के हिसाब से देख लेना है कि मुझे किस ट्रेड में फॉर्म को अप्लाई करना है। तो यहाँ से आप एजुकेशन क्वालिफिकेशन को चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ दोस्तों वैकेंसी अच्छी खासी आ रखी है और पूरे स्टेट के अंदर में वैकेंसी मिल रही है। गवर्नमेंट जॉब है। असम राइफल जो है ये ओल्डेस्ट पैरामिलिट्री है वर्ल्ड की। यहाँ पे आपको ज्वाइन करके देश सेवा करने का मौका मिल रहा है। इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पे जब आपका फिजिकल एग्ज़ाम हो जाएगा तो आपका एक रिटन एग्ज़ाम भी लिया जाएगा। तो रिटन एग्ज़ाम की हम बात कर लेते हैं। रिटन एग्ज़ाम जो रहेगा वो रहेगा 100 मार्क का, जिसके अंदर में जनरल EWS कैटेगरी को 35% और 33% मार्क लेके आना होगा। SC ST OBC कैटेगरी को इतने मार्क्स तो आपको लेके आना ही होगा दोस्तों, नहीं तो आप फेल हो जाएंगे। इसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आपका ट्रेड टेस्ट भी होगा। तो ट्रेड टेस्ट जैसे कि मैं बताया आपको कि ट्रेड टेस्ट के अंदर में जिस भी ट्रेड से आप फॉर्म भर देते हैं उस ट्रेड के रिगार्डिंग में आपका टेस्ट लिया जाता है। अगर आप PhD क्वालिफाई कर लेते हैं उसके बाद में आपका ट्रेड टेस्ट होता है। ये दो चीज़ क्वालिफाई करेंगे तभी आपको रिटन एग्ज़ाम में बैठने दिया जाएगा। तो इस चीज़ का आपने ध्यान रखना दोस्तों कि ट्रेड टेस्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट रहेगा इस भर्ती के अंदर में। तो फॉर्म जब भरेंगे तो आप उस ट्रेड के बारे में अगर नॉलेज रखते हैं तभी फॉर्म को भरना है, अदरवाइज़ ऐसे ही तुक्का मार के फॉर्म नहीं भर देना, वरना आप पूरी मेहनत करेंगे, फिजिकल एग्जाम पास करेंगे और ट्रेड टेस्ट में आप कहीं ना कहीं फिर निकल जाएंगे। तो ये दोस्तों चीज़ें रहने वाली हैं। तो सिंपल सा जो उसका सिलेक्शन प्रोसेस है, पहला फॉर्म भर देना है, उसके बाद में आपका जो है पहला फिजिकल एग्जाम हो जाएगा, ग्राउंड टेस्ट हो जाएगा, फिर आपका ट्रेड टेस्ट होगा, ट्रेड टेस्ट के बाद में आपका रिटन एग्जामिनेशन हो जाएगा, फिर होता है दोस्तों आपका डिटेल मेडिकल एग्जामिनेशन, मेडिकल लिया जाएगा और फिर उसके बाद में आपका मेरिट लगाया जाएगा। मेरिट के बाद में आपको ट्रेनिंग के लिए बुला लिया जाएगा और ट्रेनिंग करने के बाद में आप जो है पक्के जो है असम राइफल के अंदर में एनलिस्ट हो जाएंगे। तो ये दोस्तों चीज़ें रही है नोटिफिकेशन के अंदर में। अगर फिर भी कोई डाउट रहता है, मैंने कोशिश की है कि हर चीज़ समझाने की, फिर भी कोई डाउट है दोस्तों तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर लीजिएगा, या फिर मैंने टेलीग्राम ग्रुप और एक व्हाट्सअप चैनल का ग्रुप बना रखा है, दो लिंक डाल दिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ आकर के आप अपनी कोई भी क्वेरी है कमेंट कर सकते हैं। जितना मुझे नॉलेज होगा मैं आपकी हेल्प करने की कोशिश करूँगा। दोस्तों फिलहाल के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट वीडियो के साथ में। पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लाइक कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, जब तक के लिए जय हिंद।